शिरूर लोकसभा मतदारसंघातून महाविकास आघाडीचे उमेदवार डॉक्टर अमोल कोल्हे यांनी महायुतीचे उमेदवार शिवाजीराव आडरराव पाटील यांचा जवळपास दीड लाख मतांनी पराभव करून विजय मिळवला आहे शिरूर लोकसभा मतदारसंघाची निवडणूक ही सुरुवातीपासूनच चुरशीची लढत म्हणून पाहिली जात होती कारण गेल्या काही दिवसात महाराष्ट्राच्या राजकारणात प्रचंड मोठी उलतापालत झाली होती या पार्श्वभूमीवर राष्ट्रवादी शरदचंद्र पवार पक्षाचे डॉक्टर अमोल कोल्हे यांनी बाजी मारत राष्ट्रवादीचे शिवाजीराव आढळराव पाटील यांचा एक लाख चाळीस हजार मताधिक्याने पराभव करून विजय मिळवला आहे यावेळी डॉक्टर अमोल कोल्हे यांच्या कार्यकर्त्यांनी गुलाल उधळून फटाके वाजवून व वा एकमेकांना लाडू भरवून शुभेच्छा दिल्या आणि जल्लोष केला महाविकास आघाडीच्या घटक पक्षातील सर्व नेते पदाधिकारी व कार्यकर्त्यांनी केलेल्या कष्टाचे हे फळ असल्याची प्रतिक्रिया डॉक्टर अमोल कोहली है शिवशाही न्यूज प्रतिनिधि फैजल पठान शिरूर ये मुझे लगता है शिरूर लोकसभा मतदार संघ की जो आम जनता है जो महाविकास आघाड़ी के सभी घटक दलों के जो कार्यकर्ता है इन कार्यकर्ताओं की मेहनत का ये नतीजा है और जो जनता ने ये पूरा चुनाव अपने हाथ में लिया था ये जनता का आशीर्वाद है ये मुझे शिरूर लोकसभा मतदार संघ की पूरी जनता का मैं बहुत तह दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा क्योंकि इन्होंने पूरे महाराष्ट्र में एक चीज दिखा दी एक एग्जाम्पल सेट कर दिया कि कोई नेता अगर कुछ बोले तो भी जनता के मन में जो है वही जनता करती है और वो शिरूर लोकसभा मतदार संघ की पूरी जनता ने करके दिखाया ये एनालिसिस बेसिकली महाविकास आघाड़ी के तीनों घटक दलों के कार्यकर्ताओं की लगन उनकी मेहनत जो एक नाराजगी महायुति के गवर्नमेंट के लिए महाराष्ट्र का जो गवर्नमेंट है महाराष्ट्र के गवर्नमेंट के प्रति जो एक नाराजगी पूरे uh, किसानों में है महिलाओं में है युवा वर्ग में है ये सब एक साथ आने की वजह से इतना बड़ा मार्जिन ये दिखाई दे रहा है <laughs> पुणे का जो भी पॉलिटिक्स है ये आदरणीय शरद चंद्र जी पवार साहब को मानने वाला पॉलिटिक्स है और जो भी आपने जिनका जिक्र किया जब तक पवार साहब का हाथ सर पर था तब तक की बात अलग थी और अब पहला चुनाव हुआ है जब पवार साहब का हाथ सर से निकल गया है और आगे घड़ोड़ जा सब्सक्राइब करा अपन हा वीडियो फेसबुक वर पा तो फेसबुक पेज फॉलो करा शिवशाही न्यूज डॉट कॉम या अपने वेबसाइट लिख भेट दिया